Hi, I am Sayyed Rashid. You are watching Ahle Bait High School and Junior College YouTube channel. Welcome to my video to all students as well as viewers. Today just we are going to continue like mathematics for class 6, chapter 6, integers. And in that session we will learn like exercise number 6.3. But before learning this exercise number 6.3, we need to know some rules, okay? We have like plus into plus, it's become like plus itself, okay? Plus into minus, it will be like minus, okay? Again, like minus into plus, it will be minus. Again, minus into minus, it will be like plus. So you can observe all the student and viewers, if two same signs are there means positive, if two different signs are there means negative. Here plus plus is plus, minus minus is plus, but plus minus and minus plus is minus. So this thing you need to remember before doing the exercise number 6.3. Now coming to the exercise number 6.3, we have question number 1 with us, like add using number line, okay? We need to use number line while adding this thing. So यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहला वाला क्वेश्चन मैं आपको लिखा रहा हूँ लाइक 7 प्लस माइनस 6. सो सेम वी नीड टू सॉल्व, ओके? गिवन व्हाट इट इज गिवन लाइक 7 प्लस माइनस 6. सो वी नीड टू ड्रॉ वन कंप्लीट नंबर लाइन, ओके? दिस नंबर लाइन कंसिस्ट ऑफ लाइक नंबरिंग फ्रॉम 1, 2, 3. आई थिंक आई नीड टू राइट सम वर्ड बिग. आई विल गोइंग टू राइट 1, 2, 3, I am putting the mark also, you can see 4, 5, 6, 7, okay? After that we have like 0, okay, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, isn't 8, and minus 6 we have with us. So we need to like one, I am subtracting like minus 6 and 0, then 0 to 7. So 7 means 7 plus or minus, what it will be like minus, because plus and minus it will become minus. 7 minus 6 it will become 1. So the answer is nothing but 1. So this is question number 1. So like this you can use the number line to solve the question. We have plenty of question in this. Few of the questions I will going to write on the board, you need to do by yourself. थोड़े questions मैं आपको board पे लिख देता हूँ, आपको खुद से करना है. Very easy है all the student and viewers. ये आप एक मरतबा करेंगे तो खुद समझ जाएंगे. Like minus 8 plus of minus 2 है. और एक एक question मैं आपको लिखना पसंद करूँगा, थोड़ा tough ले ले आप. Like 3 digits का ले लेंगे यहाँ पे. Minus 6 plus of minus 5 ले लेंगे, plus of प्लस 2 ले लेंगे, और एक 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 क्वेश्चन ले सकते हैं आप. आई थिंक दिस 4 क्वेश्चन इज इनफ फॉर यू फॉर योर प्रैक्टिस. इफ यू वांट टू बी मोर परफेक्ट, यू कैन लाइक टेक मोर क्वेश्चंस फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक एंड गो अहेड. ये 3 क्वेश्चन तो काफ़ी है आपको समझने के लिए ये चीज़. और आप इससे और ज़्यादा प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं और बेहतर हो रहे हैं, तो आप आपके टेक्स्ट बुक में से रिफ़र करते करके और क्वेश्चन के आंसर्स कर सकते. अभी आप ये जो सबसे पहले तो आपको ये ब्लॉक कॉपी करनी है, लाइक प्लस प्लस क्या हो जाएगा एंड प्लस माइनस क्या हो जाएगा और माइनस प्लस, उसके बाद ये क्वेश्चन कॉपी करके आप ये सॉल्व कर लीजिए, ओके? नाउ द सेकंड क्वेश्चन इज ऐड विदाउट यूजिंग नंबर लाइन. दिस इज वन ऑफ द सिंपलेस्ट क्वेश्चंस यू कैन सॉल्व. आई विल गोइंग टू सॉल्व फ्यू क्वेश्चन सो दैट यू कैन सॉल्व बाई यूर सेल्फ. हियर वी हैव विद अस 10 प्लस ऑफ माइनस 3. सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू राइट लाइक सॉल्व गिवन वॉट इट इज गिवन लाइक प्लस 10, ओके? आफ्टर ओके आई विल जस्ट राइट सम वॉट बिग. प्लस 10 इट इज गिवन. आफ्टर दैट वी हैव प्लस इंटू माइनस वॉट इट विल बिकम. हियर ऑल द स्टूडेंट एंड व्यूअर्स मेक श्योर मल्टीप्लीकेशन हैव 3 डिफरेंट सिम्बल्स विद अस, लाइक क्रॉस मार्क, डॉट एंड दिस ब्रैकेट. दिस 3 सिम्बल्स इज नथिंग बट मल्टीप्लीकेशन इट सेल्फ, ओके? सो हियर प्लस एंड माइनस वॉट इट विल बी लाइक माइनस 3 इट बिकम. सो प्लस 10 माइनस 3 विल बी 7. So here we need to decide which sign we need to put, plus or minus. So we have to see the biggest number. The biggest number is 10 and the sign of the 10 is plus. देखिए student, ये plus 10 minus 3 हमने कर लिया, answer 7 आ गया. लेकिन हमको यहाँ पे decide करना है कि कौन से sign डालना है, हमको plus डालना है या minus डालना है. तो बड़े number की sign कौन सी दिख रही है आप लोगों को, 10, यानी कि plus 10 की दिख रही, तो plus. तो usually जब भी plus आता है
तो प्लस नहीं डालने पे भी कुछ नहीं होता, लेकिन माइनस की अगर बात की जाए तो कंपल्सरी वी नीड टू पुट द साइन एज माइनस। आगे थोड़े सम्स कराऊंगा, आप खुद समझ जाओगे। ओके, वी हैव माइनस 10 प्लस ऑफ प्लस 16 विथ अस, ये सब में आपको क्लियरिटी मिल जाएगी जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। वॉट आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन, यू विल गेट द क्लियरिटी इन दिस सम। ओके, गिवन लाइक माइनस 10 प्लस एंड प्लस वॉट इट विल बिकम प्लस इट सेल्फ 16। सो 10 प्लस 16 मीन्स हियर वन साइन इज माइनस वन साइन इज प्लस, तो वी कैनॉट सप्रैक्ट 10 फ्रॉम द 16, बट वी कैन सप्रैक्ट 16 फ्रॉम 10। यहाँ पे देखिए छोटे नंबर की साइन माइनस 10 है, बड़े नंबर की 16 है, तो हम 10 में से 16 नहीं निकाल सकते, लेकिन 16 में से हम 10 निकाल सकते। तो यहाँ पे ये क्रॉस चेकिंग कर लेना पड़ेगा कि ये नंबर में से ये सप्रैक्ट होगा या इसमें से ये होगा। तो यहाँ पे 16 में से अगर 10 निकालेंगे तो 6 बचेंगे, बड़े नंबर की साइन कौन सी है हमारे पास 16 की है, तो ये हो जाएगा प्लस 6। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 2। सो दिस इज इन स्मॉल एंड इम्पॉर्टेंट, एंड नाउ आई विल गोइंग टू सॉल्व लाइक डिफरेंट क्वेश्चंस। अभी आपको थोड़ा सा मैं थोड़े क्वेश्चंस पहले तो आपको दे देता हूँ अपनी तरफ से करने हैं। थर्ड वाला यू हैव टू डू बाई योर सेल्फ, लाइक माइनस 8 प्लस ऑफ प्लस 8, ये आपको अपनी तरफ से करना होगा। नाउ फोर्थ वाला थोड़ा सा अलग है, तो आई विल गोइंग टू सॉल्व फोर्थ वाला। आई थिंक यू कैन सी फ्रॉम दिस साइड इफ आई मूव। फोर्थ वाला हमारे पास दिया हुआ है माइनस 215 प्लस ऑफ प्लस 100, तो इसको हम क्या करेंगे, पहले सेम स्टेटमेंट हमारा लिख लेते हैं लाइक सॉल्व। सॉल्व में आप लिखेंगे गिवन, क्या दिया हुआ है हमारे पास माइनस 215 प्लस 100। तो देखिए 100 में से 215 नहीं निकलेगा, 215 में से 100 निकलेगा। अगर हम 215 में से 100 निकालेंगे तो सिंपली हमारे पास 115 बच जाएंगे। बड़े नंबर की साइन कौन सी है यहाँ पे, माइनस है, तो माइनस लिखना यहाँ कंपलसरी है। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्थ। बाकी के फिफ्थ और सिक्स आपको क्वेश्चन है वो आप खुद अपनी तरफ से कर ले सकते हैं। नाउ हम और एक बिट की तरफ जाएंगे। यहाँ पे बिट नंबर 3 है हमारे पास, फाइंड द सम दिया हुआ है। होप यू कैन सी फाइंड द सम ऑफ, एस यू एम सम ऑफ। तो फर्स्ट वाला हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है लाइक 120 एंड माइनस 274। यहाँ पे सम इज नथिंग बट यही करना है हमारे को, सम बोल तो ये सम हो सकता है या फिर प्लस हो सकता है या माइनस हो, सम करना है। तो यहाँ पे अगर चेके माइनस रहा तो माइनस रहेगा, प्लस रहा तो प्लस। तो यहाँ पे गिवन लिखेंगे हम, जी आई वी ई एन, गिवन 120 माइनस 274। तो सेम केस है यहाँ पे, प्लस अगर यहाँ पे कुछ भी साइन नहीं है तो मैं क्या रहना बोला था, प्लस की है बोला था। तो ये क्या हो गया प्लस 120 हो गया माइनस 274। 274 में से हम 120 निकाले तो कितने बचेंगे हमारे को, ऑल द स्टूडेंट व्यूअर्स कम ऑन, तो हम इसको उल्टा कर लेंगे। यहाँ पे अगर हमको नहीं हो सक रहा तो 4 में से 0 निकालने पर हमको यूजुअली 4 ही बचेगा, 7 में से 2 निकालने पर हमारे पास 5 बचेगा, 2 में से 1 निकालने पर 1, यानी कि 154 बच गए। लेकिन कौन सी साइन डालेंगे हम, बड़े नंबर कौन सा है, माइनस की डालेंगे, क्योंकि ये 274 है। वैसे ही एक सेकंड वाला आपको खुद अपनी तरफ से करना होगा, थर्ड वाला मैं कराऊंगा। सेकंड वाले की अगर हम बात करेंगे तो माइनस 68 एंड 28 दिया हुआ है, यू हैव टू डू बाय योर सेल्फ। थर्ड वाला थोड़ा सा थ्री नंबर्स का है, तो हम आप सोच सकते हैं कि ये समवॉट बिग, थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन बड़ा आसान भी है, जितना बड़ा है उतना आसान भी है। तो हमारे पास दिया माइनस 29 38 ना 190। अगर हमारे पास कुछ भी साइन नहीं दिया तो क्या क्या समझना बोला था मैंने के गिवन, तो कुछ भी साइन नहीं दिया तो हमारे पास क्या समझना है, लाइक प्लस समझना। तो यहाँ पे हम थोड़ा अलग लिखेंगे, पहले प्लस के लिख लेंगे 38, ठीक है 190 लिखेंगे, फिर उसका एक पर्टिकुलर आंसर आएगा, फिर उस आंसर से हम किसको माइनस करेंगे, 29 को माइनस करेंगे, तो हमारे पास मेन आंसर आएगा। तो देखिए आप, ये जीरो का जीरो कुछ भी नहीं है, 8 और 9 कितने हो जाएंगे 17, 17 का 7 कैरी 1, ये 4 और 5, 4 5, ये 570 हो जाएगा। तो 290 लाइक 570 में से 29 निकाले तो वो तो हम दबानी भी बोल सकते, जैसा कि आपको पता है कि लाइक 241 होता, मगर फिर भी हमें खुद कर लेंगे। अब ये कुछ भी नहीं है जीरो के बाद, तो 10 में से 9 निकाले तो हमारे पास कितने बच गए, 1 बच गए। अब ये हो गया था 6 में से 2 निकालने पे कितने बचे हमारे पास,
लाइक सिक्स में से टू निकल फोर, तो ये 541 ओके. अभी मैं कुछ 441 कुछ बोला था शायद. अब हम डिसाइड क्या करना, प्लस करना माइनस करना, क्योंकि ये प्लस था ऑलरेडी हमारे पास, ये माइनस है, तो छोटे नंबर की साइन माइनस है तो ये प्लस हो गया. तो इस केस में आपको प्लस मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फाइंड द सम ऑफ बोल रहा है हमें. तो यहाँ पे जस्ट स्कीप वैसे ही छोड़ दीजिए आप. तो ये हो गई हमारी एक्सरसाइज नंबर 6.3 में और कुछ सम्स है वो खुद आप अपनी तरफ से कर ले सकते हैं. कमिंग टू दी एक्सरसाइज नंबर 6.4, अगर 6.4 एक्सरसाइज नंबर की अगर स्पीकिंग बात करिए हम, तो ये पूरा इसी के ऊपर डिपेंड है. यानी प्लस इंटू प्लस इक्वल टू प्लस, लाइक प्लस इंटू माइनस इक्वल टू माइनस, माइनस इंटू प्लस इक्वल टू माइनस, माइनस इंटू माइनस इक्वल टू प्लस. इसी के ऊपर एक्सरसाइज नंबर 6.4 डिपेंडेंट है. वैसे मैं इसके कुछ फिल इन द ब्लैंक्स है आपके स्क्रीन पे लगाता हूँ एक्सरसाइज नंबर 6.4 को. अभी तो आप ये कर लीजिए कॉपी 6.3 के, ये और ये कर लीजिए, उसके बाद हम वो लगाएंगे स्क्रीन पे. ओके, होप यू हैव कॉपीड व्हाट इज रिटन ऑन द बोर्ड. यू नीड टू कॉपी वन मोर थिंग, आई वॉन्ट टू प्लेस ऑन द स्क्रीन, यू कैन सी. So this is the fill in the blanks which is related to exercise number 6.4. You need to copy this and try to understand and learn this topic. Okay. So with this our complete chapter number 6 integers completed. We will going to start our next chapter in our next session. I am Sayyed Rashid here taking care like physics, chemistry and mathematics for higher classes. You are watching our YouTube channel name as Ahle Bait High School and Junior College. Make sure you need to maintain notes, practice more than one time. Take care, have a great time. Thank you.